दीदी जी नमस्ते। नमस्ते। आप कहाँ से? ठनगन। ये डभरा तहसील में ठनगन गांव पड़ता है और जांजगीर चांपा जिला है। मैं क्षीरसागर मैत्री और बेनिफिट प्लस का डिस्ट्रीब्यूटर हूं और एक ऐसे बीमारी के बारे में जानने के लिए हम लोग आए हैं। पिछले 2 वर्षों से इनको अस्थमा और बार बार सर्दी खांसी होता था ना। हाँ, बार बार सर्दी खांसी और अस्थमा होता था। है। तो आपको कौन सा दवाई खाने से आपको आराम मिला है? ये डब्बा की ये बेनिफिट प्लस को खाने से, बेनिफिट प्लस खाने से इनको काफ़ी आराम मिल चुका है। और आप इसका कितने डब्बे और खाना चाहते हैं? 10 डब्बा। 10 डब्बा और खाना चाहते हैं और बेहतर परिणाम के लिए आपको लगातार इसको उपयोग करना है। हाँ। और अच्छा परिणाम आपको मिल जाएगा। इनको बीपी का भी समस्या था और साथ में अस्थमा का भी समस्या था, लेकिन इससे अभी खाने से इनको काफ़ी आराम मिल चुका है। धन्यवाद।